मोटर पानी नहीं उठा रही है, देखते इसमें क्या दिक्कत है। पानी फेंकने का एम्पलर होता है, इससे मोटर में पानी फेंकती है, इससे मोटर पानी फेंकती है। ये मोटर की वाटर सील है। अगर ये ख़राब हो जाती है तो ये पानी मोटर में से पानी लीकेज होने लग जाता है, मोटर एयर लेने लग जाती है। बार बार पानी डालना पड़ता है एयर निकालने के लिए। अगर ये ख़राब होगी तो इससे भी एयर लेने लगेगी। मोटर की शाफ्ट कर दी, साफ कर देती। ये मोटर की शाफ्ट कट गई है, इस वजह से पानी निकल रहा है, इसमें से जंग खा गई, जंग खा के कट गई। अब ये जाएगी लेथ मशीन के ऊपर, इस पे माल चढ़ेगा, फिर इसकी टर्निंग होगी, फिर इसका साइज वाटर सील साइज हो जाएगा। बताओ कौन पड़ गयो ये शाफ्ट की मशीनिंग हो गई, ये देखिए।
ये नए बेरिंग लगा दिए हमने। पत्थर पत्थर डाल दो, रबड़ तो वही रबड़ है। डाल दो, है ना। ये वाटर सेल का पत्थर है जो घिस गया। वो काम नहीं करेगी। नहीं हटा। ये देखो किस तरह लगा है। ये सीधी साइड है, इसको उल्टा नहीं लगाना। ये ऊंधी, ये उल्टी साइड नहीं लगाना, सीधी साइड लगाना हमेशा, ये वाली साइड। हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखना है, ये गैप बिल्कुल बराबर है, बिल्कुल हवा पर गैप होगा, बिल्कुल इस तरीके का गैप रहना चाहिए। अगर ज़्यादा ढीला रहेगा, दूर रहेगा, तो ये पानी नहीं उठाएगा ढंग से। बिल्कुल ऐसा गैप रहना चाहिए। ये निशान और ये वाला निशान, ये निशान हमेशा इस निशान के पास आएगा। ये वाला निशान इस निशान के पास।
प्रेशर चेक करने के लिए इसमें पानी भर लें थोड़ा। ये देखो पानी भर लिया है। हाथ पर निशान, एक बार चला के देखें इसको। हाथ हाँ, पर निशान देख लो। हाँ। मोटर चल गई है और अपना हाथ खींच रही है, हाथ खींच रही है। ये देखो हाथ खींच रही है, इसका मतलब प्रेशर अच्छा है, मोटर अच्छा पानी उठाएगी। मोटर तैयार हो गई है अपनी।